एयरपॉड्स प्रो 2 में एक अमेजिंग फीचर है जो आपके हियरिंग के हिसाब से साउंड को एडजस्ट करता है। ये फीचर का यूज करने के लिए आपको हियरिंग टेस्ट लेना पड़ता है। अगर आप भी अपने एयरपॉड्स प्रो 2 का बेस्ट साउंड एक्सपीरियंस चाहते हैं तो इन स्टेप्स को फॉलो करें। अपने आईफोन या आईपैड के साथ एयरपॉड्स को पेयर करें, फिर आईफोन आईपैड की सेटिंग्स ऐप ओपन करें और एक्सेसिबिलिटी ऑप्शन पर जाएं। एक्सेसिबिलिटी के अंदर आपको ऑडियो विजुअल को सिलेक्ट करना है और हेडफोन अकोमोडेशंस पे टैप करना है। अब कस्टम ऑडियो सेटअप ऑप्शन दिख रहा होगा, उस पे क्लिक करना है। यहाँ आपको अपनी प्रेफरेंसेस सेट करने का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको एक छोटा सा हियरिंग टेस्ट लेना होगा। ये टेस्ट आपकी हियरिंग के अकॉर्डिंग साउंड को एडजस्ट करेगा। टेस्ट को कंप्लीट करते टाइम इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से फॉलो करें। जब टेस्ट कंप्लीट हो जाए तो सेटिंग सेव कर ले। अब आपका एयरपॉड्स प्रो 2 आपकी हियरिंग के हिसाब से बेस्ट साउंड देगा। इस फीचर की मदद से आप अपने फेवरेट म्यूजिक और कॉल्स का एक बेटर साउंड एक्सपीरियंस एंजॉय कर सकते हैं।